तो एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है मेरे किचन गार्डन में। तो ये देखिए, ये मैंने एक बकेट में जो किचन वेस्टेज होते हैं, जो छिलके अंडे के या सब्जी वगैरह के हैं, और जो मेरे गार्डन की पत्तियां थी, तो उन सबको मैंने इकट्ठा कर रखा है एक बकेट में। और अब बनाएंगे इससे कंपोस्ट। तो अब इसमें ना क्या हुआ है, ये मैं इकट्ठा करती रही, बकेट भर गई है। तो इसमें मैंने थोड़ा यूरिया डाल के बंद कर दिया था, और देखिए इसमें छोटे छोटे कीड़े भी हो गए। और अभी जल्दी से खाद बन के तैयार होगी, फिर इसे यूज़ करेंगे। थैंक यू फॉर वॉचिंग, कीप सपोर्ट।